फिल्मों में पेट्स जरूर होते हैं, लाइक एनिमल्स, लाइक हैंडसम भी था, अभी टफी भी था, तो इस फिल्म में कौन दिखने वाला है? मेरी नहीं सुनी। For one shot I wanted a parrot in the film. One shot के लिए जब हम लोग जा रहे हैं अयोध्या से हम लोग जा रहे हैं राजस्थान, तो संजय मिश्रा हमें छोड़ने जा रहे हैं, तो उनके पास एक पिंजरे के अंदर एक तोता है। वो बोलता है कि बोलता है आई लव यू मिट्टू, आई लव यू, तो तोता भी बोलता है आई लव यू। ये चल रहा है, सीन के चल रहा है, आई लव यू, और हमको मत छोड़ के जाओ यार, आई लव यू यार, कहाँ छोड़ के जा रहे हो आप हमको यार, तो आई लव यू, तो मैं जाके पिंजरा खोल देता हूँ, मिट्टू कम बैक, आई लव यू टू करके मिट्टू निकल जाता है। सॉरी, दैट इज व्हाई ही डिडंट कीप इट। अब मुझे समझ में आया। But there are horses in this, there are elephants in this, there is coronation scenes, there is a very important carriage sequence in the film. Beautiful sequence there. It's a very important sequence in the film. So the horses are very much there.